حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام محمد اللهم صل على محمد
حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام
ظاہر سی بات ہے, طے شدہ بات ہے کہ اللہ نے ہمارے اماموں کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا. اور طلب ہدایت کے دو ارکان ہیں, ہم اللہ سے ہدایت چاہتے ہیں, ہم اللہ سے نیکی طلب کر رہے ہیں, ہم اللہ سے اس کا قرب طلب کر رہے ہیں. اس کی دو باتیں ہیں, دو اس کے پہلو ہیں کہ دونوں کے بغیر انسان اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکتا. ایک عمل ہے اور دوسرے خود اللہ سے تقاضا ہے. کوئی آدمی اگر صرف اپنے بل بوتے پر چاہے کہ وہ اللہ کے قریب ہو جائے, بڑی خالص نماز پڑھے, بڑا با تقوا روزہ رکھے, بڑی با عظمت عبادتیں کرے اور یہ سمجھے کہ ہم اپنی نمازوں اور عبادتوں کے بنیاد پر اللہ تک پہنچ سکتے ہیں, تو ناممکن ہے. جب تک یہ شرف, جب تک یہ سعادت وہ خود عنایت کر رہے ہیں. ہمارے یہاں ایک بحث ہے, میں چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو ان مباحث میں شامل کیا جائے. ایک بحث ہے کہ مرجع بننے کی, مجتہد بننے کی جو امام نے نشانیاں قرار دی ہیں وہ بہت سمپل اور سادہ سی ہے. ایسا لگتا ہے کہ شاید آدھی شریعت تو اس پیرامیٹر پر پوری وقت کھڑی اترتی ہے. من کان من الفقہا, جو فقیہوں میں سے ایسے ہوں کہ ساعدا لنفسہ حافظا لدینہ مخالفا لہوا مطیعاً لامر ربہ, ان کے اندر چار صفات ہونا چاہیے. اپنے نفس کی حفاظت کرتے ہوں, ہوا و ہوس خواہشات نفسانی کی مخالفت کرتے ہوں, گناہوں سے غلطیوں سے برائیوں سے دور رہتے ہوں, اپنے پروردگار کی اطاعت کرتے ہوں. کیا آپ یہ نہیں کرتے ہیں؟ کیا ہم یہ نہیں کرتے ہیں؟ کیا ہم میں سے ہر ایک اس چیز کی کوشش نہیں کرتا ہے؟ اتنی بحث ہمارے یہاں اس بات کی ہوئی کہ جب معصوم نے اتنا ایزی کرائٹیریا معین کر دیا کہ بس فقہ جاننا چاہیے, شریعت کے اصول شریعت کے قوانین جان لے اور یہ چار صفات پیدا کر لے, بس وہ ہو گیا مر جا. تو ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ وہ جو ہمارے مراجع ہیں وہ گمراہ کنندہ ہو جائے؟ مجید میں ایسے عالموں کا تذکرہ ہے کہ یہدون الی النار, ہدایت تو کرتے مگر جنت کی طرف نہیں, جہنم کا راستہ دکھاتے. ہمارا کوئی عالم آج تک ایسا کیوں نہیں ہو گیا؟ ہمارے علماء نے ارشاد فرمایا کہ بات صرف اس کرائٹیریا کی نہیں ہے, ایک مجتہد بننے, ایک فقیہ بننے, ایک مرجع تقلید بننے میں صرف یہ چیزیں نہیں ہیں جب تک توفیق پروردگار شامل نہ ہو. صرف پڑھنے نہ کافی نہیں کہ ایک آدمی جائے اور 10 سال 20 سال 25 سال 30 سال 40 سال 50 سال جا کے کسی حوزہ علمیہ میں علم پر علم حاصل کرتا جائے. اگر توفیق پروردگار شامل نہ ہوگی تو عالم تو بن سکتا ہے مگر مرجع, اس لیے کہ عالم صرف اپنے اعمال کا یا تھوڑے سے لوگوں کے اعمال کا ذمہ دار ہوتا ہے اور مرجع دین و شریعت کا ذمہ دار ہوتا ہے. جسے پروردگار یہ توفیق دیتا ہے کہ وہ اس کے دین کی ذمہ داری اٹھائے, صرف اسی کو وہ درجہ اور مقام ملتا ہے. اب اگر کوئی آدمی ایسے مرجع تقلید کی مخالفت کر رہا ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ یہ منصب مرجعیت پر رہے اور ہم اس کی مخالفت کر رہے ہیں. تو ہم کس کی مخالفت کر رہے ہیں؟ مرجع تقلید کی. ہم اللہ کے فیصلے کی مخالفت کر رہے ہیں. پوری تاریخ مرجعیت, پوری تاریخ مرجعیت اس بات کی گواہ ہے کہ آج تک کوئی ناقص
ऐसा नहीं है कि दुश्मन हमारे लोगों को खरीदना नहीं चाहता है। आज से नहीं, अरे तो जमाने गैबत चल रहा है। जिस जमाने में इमाम मासूम मौजूद थे और वाजे को, जिस जमाने में अमीरुल मोमिनीन मौजूद थे, जमाने मौला कायनात है, हाकिम शान के दौलत के खजाने खुले हुए हैं, अली की मुखालफत करो ले जाओ, अली को सब को सब मुशक्कु करो ले जाओ। और ले जाने वाले ले गए, ऐसा नहीं कि वहां लाइन नहीं लगती थी, खूब लाइन लगती थी, ले जाने वाले खूब ले जाते थे, लेकिन जो ले गया वो धारो धार गया। ऐसे भी थे उस जमाने में कि एक तरफ दौलतों का खजानों का दहाना खुला हुआ है और इधर ये फाके कर रहे हैं, मगर मोहब्बत अली पर साबित कदम रहे, कभी उसकी तरफ पलट के भी जरूरत इस बात की है कि इन बातों को महसूस करें। आज के दौर में अगर इन चीजों को आसानी से समझा नहीं जा सकता है तो फिर शायद किसी जमाने में नहीं समझा जा सकता। नहीं, आज से ज्यादा नहीं, 10 साल पहले माशाल्लाह जितने नौजवान यहाँ हैं सब 10 साल से बड़े, 10 साल पहले जब तक ये स्मार्टफोन नहीं आया था तब की सूरत हाल का अंदाजा लगा लीजिए और आज की सूरत हाल का अंदाजा लगा लीजिए। हदीसें हमारे हाथों में है, कवायदे फिकही हमारे हाथों में है, मराजे की किताबें हमारे हाथों में है, कुरानी आयात हमारे हाथों में है, मबाहिस हमारे हाथ, वो सब कुछ जो कल तक सिर्फ और सिर्फ हौजा इल्मिया की चार दीवारी में होता था आज हमारे हाथों में मौजूद है। मैं सच बता रहा हूँ, ये भी मैंने यहीं आके नमाज पढ़ी कि इधर 3-4 दिन से जान आजिज हो गई। व्हाट्सएप के ग्रुप्स पर ऐसा लग रहा था कि नवरोज ना हो गया, पता नहीं कौन सा ऐसा मसला है कि जिसके ऊपर हमारा सारा दीन टिका हुआ है कि अगर ये बेस कमजोर हो गई, ये पिला हिल गया तो सारी इमारत बड़बड़ा के गिर पड़ेगी। पता नहीं क्या है, क्यों कहीं ना कहीं दुश्मन चाहता भी यही है कि हमारे जहनों को कमजोर कर दे। और लुत्फ की बात है कि यही चीज हमारे जहनों को और मजबूत कर, यही बातें हमें और हमारे ईमान को और मुस्तहकम करती हैं। अब बच्चों के जहन को करीब करने के लिए एक मिसाल दे, हमारे सारे बच्चों ने सुना है रसूलुल्लाह की तारीख विलादत 2 मशहूर तरीन 2 है, वरना कम से कम 15 या 12 रबी अव्वल को हुजूर इस दुनिया में आए या 17 रबी अव्वल को आए। खुद हुजूर 60 साल से ज्यादा जिंदा रहे और ये मसला तय ना हो पाया, फिर उसके बाद 2.5 सदी तक इमामतें रही, ये मसला हल नहीं हो पाया। देखिए अमीर मोमिन का मामला ऐसा है कि बिल्कुल क्लियर कट है कि किसी ने 13 रजब से 14 रजब नहीं बयान, या तो एक अइमा और है मसरे निमाज का है इमाम हुसैन, उसके आगे आप पढ़िए तो हर जगह 2 तारीखें हैं 3 तारीखें हैं 4 तारीखें हैं। अरे इमाम एक ही है, या तो इस तारीख में पैदा हुए होंगे या उस तारीख में पैदा हो, ये 2 तारीखें कहां से आ गई, या इस तारीख में शहीद हुए होंगे या उस तारीख में शहीद हुए होंगे। दुश्मन ने ये सारे शुबहात क्यों ईजाद किए थे, वो चाहता था कि इसके जरिए से हमारे अकायद कब्जा में एक इमाम 2 मरतबा कैसे पैदा हुआ, छोड़ो ना ये वाली ना वो वाली, दुश्मन ये चाहता था। रसूलुल्लाह की एक बेटी या इस तारीख में शहीद हुई या उस तारीख में, कितना हम बनाए छोड़ो ना जाएंगे मजलिस में,
दुश्मन ये चाहता था। दो तारीखें हो जाएंगी तो लोग उलझ जाएंगे। एक एक मजलिस में तीन तीन हजार का हिस्सा बढ़ता है तो एक ही भारी पड़ गई कि चलो अब दो तारीखों में मजलिस करो। 3,000 का खर्चा था 6,000 का खर्चा। दुश्मन ये चाहता था कि वो इस तरह के शुबहात के जरिए से हमारा ईमान कमजोर करके हमें हमारे दीन से दूर कर दे। और लुत्फ ये हुआ कि यही चीजें हमारे ईमान में इजाफे का सबब बन गई। वैसे जहरा की शहादत एक मरतबा मनाई जाती तो उनका तस्किरा एक मरतबा होता। ऐसे दो तारीखें हो गई, एक हमसा इस मरतबा होने लगा, एक हमसा उस मरतबा होने लगा, एक अशरा इधर होने लगा, एक अशरा उधर होने लगा। दुश्मन चाहता था कि दो तारीखें बयान करके इसे खत्म कर दे। हमने दो की जगह पर 20 बनी से नहीं था कि अगर कभी किसी बच्चे से बताया जाए कि भाई हमारा एग्जाम चल रहा है, हमारे पास स्कीम आई, टाइम टेबल आया, हमारे पास जो टाइम टेबल आया उसमें मसलन कल 21 तारीख को मराठी का एग्जाम है, तुम्हारे वाले ने क्या लिखा है? अरे हमारे तो मराठी नहीं लिखा, हमारे तो मसलन हिंदी लिखा हुआ, हमारे में तो 16 तारीख को मराठी लिखा हुआ। तो क्या बच्चा कभी ये सोचेगा भी कि चलो दो तारीखों में मराठी का जिक्र, लिहाजा ना हम इस तारीख पे इम्तिहान देंगे ना उस तारीख पे इम्तिहान। मुमकिन है नहीं। जो बच्चे संजीदा है वो अगर उन्हें यकीन ना होगा तो पहले दिन भी सेंटर पर जाएंगे और दूसरी था कि अगर आज हो गया तो आज सही, आज ना हुआ तो उस तारीख पर सही, जिस तारीख में होगा उस तारीख में इम्तिहान देंगे। दुश्मन ये समझ रहा था और दुश्मन को बच्चों जैसी भी समझ नहीं थी, वही समझ रहा था कि इन चीजों से हमें दूर कर देगा और यही चीजें हमारे करीब होने का जरिया। ये समझ रहा है कि हम बता देंगे कि ये कैसे हो सकता है कि हम भी गैर मासूम, मर्जा भी गैर मासूम, तो गैर मासूम का इत्तेबा करें। ये सब बता के हम इनको दूर कर देंगे। कल सलमान का इत्तेबा हो रहा था कि नहीं? सलमान मासूम नहीं थे। कल अबू जर का इत्तेबा हो रहा था कि नहीं? वो 14 में शामिल नहीं है। तो जब रसूल खुदा के जमाने में गैर मासूम का इत्तेबा कर सकता है तो आज क्यों नहीं कर सकता है? जितना जितना हम उससे दूर करना चाहते हैं, अगर हमारे अंदर समझ है, अगर हमारे अंदर फिक्र दीनी है, जरूरत इस बात की। मैंने उस दिन भी इसीलिए यह मौजू उठाया था कि हम क्यों ये मजलिसें करते हैं, वजह क्या? एक अजीम शान खतीब न मेरी न इस मजमे में बेशतर लोगों की, एक बात छोड़ के शायद किसी की उम्र इतनी नहीं है जितनी उन्होंने एक मेंबर से जितने अशरे पढ़े। पूरे मजमे में दो ही तीन लोग नजर आ रहे हैं कि जिनकी उम्र 58 बरस से ज्यादा है, 58 बरस तो उन्होंने एक मेंबर से अशरा पढ़ा। मैंने एक दो नहीं, 50 मजलिसें, 50 जिस जमाने में लखनऊ में ज़ेर तालीम था, मैं खुद डायरेक्ट उनका शागिर रह चुका हूँ। शिया कॉलेज में वो प्रिंसिपल थे, शिया कॉलेज में मैं स्टूडेंट था, वो डायरेक्ट क्लास लेते थे, मैं उनकी क्लास में शिरकत करता, तो ग्रेजुएशन कर रहा था। सैकड़ों बातें हैं, उनकी तमाम तर मजालिस, तकारीर, गुफ्तगू, खुसूसी नशिस्त, उमूमी नशिस्त, अगर सबका खुलासा किया जाए तो सिर्फ एक फिक्रा सामने आता है कि हमेशा वो अपने नौजवानों को बेदार रखना चाहते हैं। आप यहाँ मुगल मस्जिद की मजलिसों का
जिक्र देखने, इतना बड़ा खतीब लखनऊ में पैदा होने वाला, लखनऊ में पलने पढ़ने वाला, वो चाहते तो इंतहाई नस्ताली उर्दू में मजलिसें पढ़ते, मुकफ्फा इबारतें, मुसज्जा कलमात, ऐसे अशआर, ऐसी मिसालें, ऐसा फलसफा, ऐसी मंतिक बयान करते कि जहां तक आम ज़हन पहुंच नहीं सकते, मालूम होता है लगता कि एक आलिम बोल रहा है, एक पढ़ा लिखा इंसान बोल रहा है, एक डिग्री और एक पीजी कॉलेज का प्रिंसिपल बोल रहा है, ये लगता। लेकिन कभी उन्होंने अपने मियार का ख्याल नहीं किया, अपने बच्चों अपने नौजवानों का ख्याल, अपनी सतह से बहुत नीचे आके गुफ्तगू करने का हुनर उन्होंने सिखाया। आम तौर से ही समझा जाता था कि आदमी का जैसे जैसे रुतबा बढ़ता जाता है, वैसे वैसे उसकी तकरीरों का भी ग्रेड बढ़ता जाता है। फिर हर आदमी, हर नौजवान जवान उसकी तकरीर की गहराई तक पहुंच, मगर उनके अंदर खूबी थी, छोटे से छोटा 10-12 बरस का बच्चा भी उनकी मजलिस से पूरा इस्तेफादा कर रहा होता है, पूरा फायदा हासिल कर रहा है। जो मैसेज, जो पैगाम अपनी पूरी जिंदगी को देते रहे, जरूरत इस बात की है कि कम से कम उनकी वफात, उनके इंतकाल के बाद हम उसे तादीर जिंदा मतवज्जे रहे, बेदार रहे। ज्यादा दूर की बात नहीं, इस मुहर्रम में, इससे पहले मुहर्रम में उन्होंने जिस तरह से मर्जियत का दिफा किया, जिस तरह से उन्होंने मराज की अजमत हकूम में मौजूद था, इस जमाने में एक कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में तशरीफ ले लेते हैं, वहां एक जलसा हुआ था इनके इस्तकबाल के साथ, और दीगर उलमा की तशरीफ फरमाते हैं। वहाँ जाने के बाद हौज़ा इल्मिया में तलबा और उलमा के सामने उन्होंने जो तारीख मर्जियत सुनाई, अक्सरियत ऐसी थी जो उस दिक्कत के साथ उस तारीख मर्जियत को पहचानती नहीं थी, उन्होंने कहा था कि आप आगे चल के इन ओहदेदारों के जानशीन बनने वाले, आपकी जिम्मेदारियां ज्यादा है, इसी तरीके से हम उनके मुहाफिज हैं। जो इंसान भी इमाम, आज अच्छा अगर इमाम का जरूर हो जाए तो हमारी जिम्मेदारी क्या होगी? वो भी बाहर इंसान की शक्ल में नमूदार होंगे, तो होंगे तो किसी न किसी एक ही शहर में, अगर इराक में तो हिंदुस्तान में नहीं, और हिंदुस्तान में तो इराक में, अगर ईरान में तो इराक में नहीं, और इराक में तो ईरान में नहीं, कहीं ना कहीं होंगे, और बाकी जगह बज़ाहिर नहीं होंगे। हमारी जिम्मेदारी क्या होगी कि हम उनके इरशादात का तहफ्फुज करें। हमने अगर उनकी बातों की हिफाजत की तो गोया हमने इमाम की हिफाजत, वरना हमें करोड़ों बॉडीगार्ड नहीं चाहिए होंगे, पूरी दुनिया उनके साथ हथियार लेके ऐसा बॉडीगार्ड करने लगे, बॉडीगार्ड बनने का, उनके हिफाजत, उनकी हरस बनने का सबसे आसान तरीका यह है कि जो कुछ भी उन्होंने इरशाद फरमाया करके दिखाया है उसकी हम हिफाजत करें। जिम्मेदारी कल आयद होगी, वही जिम्मेदारी आज भी हम पर है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनके बताए हुए रास्ते पर चले, के बताए हुए दीन को समझें। अभी अभी मैंने खराज किया है, इमाम के जमाने में भी दौलत के दहाने खुले हुए थे, और ये सिलसिला किसी जमाने में बंद नहीं हुआ। जिस तरह से हुसैनियत सिर्फ एक सब में नहीं थी, आज तक हुसैनियत बाकी, इसी तरह यजीदियत भी सिर्फ सन 61 में नहीं थी, आज भी यजीदियत बाकी है। कितने ऐसे थे जिन्हें हुसैन की मौजूदगी में यजीद ने खरीद लिया, आज
भी खरीदने वाले मौजूद हैं। फैसला हमारे हाथों में है कि हम बिके हुए 30,000 के लश्कर में शामिल हो जाएंगे या किसी भी कीमत पर न बिकने वाले 72 में शामिल रहेंगे। अगर हम उधर 30,000 वालों में जाना चाहें तो आज भी है ऐसे लोग, बच्चों से आज कर रहा हूं कि दुश्मन सिर्फ हमें खरीदने के लिए पैसे खर्च नहीं करता, दुश्मन हर तरह का हरबा इस्तेमाल करता है। और हम क्या, जब रसूलुल्लाह को उनके दीन की तबलीग से मुनहरिफ करने के लिए कुफार मक्का अबू तालिब के पास आए तो आगे कहा, अपने भतीजे से कहिए अपनी ये सब बातें रोक दे, जो लड़की चाहे तो बहुत क्लियर कर पाते करते। अगर हमारे जवान बच्चे समझे, पूरे मक्का और पूरे अरब की हसीन तरीन लड़की ले लो चुपचाप बैठी अपने घर तो आयश करें, तो एक जवान की खाई होती। तो दुश्मन कभी तो ये कहता है कि दौलतें ले लें, खजाने ले लें, कभी ये कहता है लड़की ले लें, जवानी ले लें, हुस्न ले लें, खूबसूरती ले लें, दौलत ले लें, जॉब ले लें, ओहदा ले लें, मनसब ले लें, किसी भी तरीके से बिक जाए बस। कल मुर्शिद आजम ने कहा था, चाचा अबू तालिब जाइए उनसे कह दीजिए कि दौलत मेरे हाथ एक हाथ पर अगर सूरत रख दिया जाए और दूसरे हाथ पर चांद रख दिया जाए तब भी मैं तबलीग दीन से बाज नहीं आऊंगा। हम उस दीन के मानने वाले, हम उस दीन, अब हमें खुद फैसला करना है कि हम उधर जाना चाहेंगे जहां दौलतें मिल रही हैं, जहां सरमाए मिल सकते हैं, जहां उदाओ मनसब मिल सकता है। उस रसूल के मानने वाले, मेरे पास खुद डायरेक्ट फोन आता है, जॉब की वजह से नमाज नहीं पढ़ पाता, जॉब की वजह से पानी पी पाते, पेशाब लगता है तो पेशाब के लिए जा पाते, लंच आवर्स होते हैं तो खाना खा पाते, मगर आठ रकत नमाज का टाइम जिस बदर इस बात का शुक्र कि मैं पहले भी कह चुका हूं फिर कह रहा हूं कि जिस बदर इस बात का शुक्र किया जाए कि परवरदिगार आलम ने अपने 99 नेम्स में अपने अस्माए हुस्ना में एक नाम मुंतकिम रखा है, इंतकाम लेने वाला, बदला लेने वाला एडवेंचर, लेकिन उसका लुत्फ यह है कि वो बदला अगर एक दिन ये तय कर दे कि जिसने जोहर और असर नहीं पढ़ी रात को वो सर के बल भी खड़ा हो जाए तो खाने न पाएगा। मुझे याद है इस तरह की बातें से करने होते कि आए महसूस नहीं होता हमारे बचपने में इतना में ज्यादातर हमारे हम वतन हजरात हमारी दादी पर हुआ घर में उनका हुक्म का खाना अगर नमाज नहीं पढ़ी तो खाना नहीं मिलेगा। कुछ नमाज के शौक में और कुछ खाना न मिलने के खौफ में। अगर परवरदिगार आलम अगरचे मुंतकिम है लेकिन एक दिन अगर वो इंतकाम लेने पर आ जाए तो यकीन माने कि इसी मालूमी में इस तरह की अगर 10 महफिलें बन जाए तो वो भी छोड़ी पड़ जाए। लेकिन इसके ये माना नहीं है कि उस पर इंतकाम लेना नहीं आता। हमारे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक़
ये बात बता भी देता हूँ, आज बता देता हूँ, सारी गुफ्तगू सिर्फ अपने बच्चे अपने नौजवानों के लिए फरमाते हैं कि परवरदिगार आलम ने एक मर्द मोमिन का दिल बिल्कुल एक नूरानी बल्ब की तरह करार दिया है, जैसे रोशन जलता हुआ 1000 वाट का बल्ब। जब ये बंदा एक गुनाह करता है तो उस बल्ब के ऊपर गोया एक ब्लैक डॉट आ जाता है, काला नुक्ता निशान। मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि अगर उस बल्ब का रेडियस मान लीजिए, उसका पूरा एरिया अगर 100 इंच रहा हो तो एक डॉट आ गया तो मिलीमीटर में सही, मगर उसकी रोशनी का एरिया कम हो गया। दो गलतियां की डॉट दो बराबर हो गया, 10 गलतियां की 10 डॉट आ गए। मगर अभी ये कैफियत है कि अभी डॉट आ रहे हैं लेकिन एहसास नहीं हो रहा कि नूर खत्म हो गया। जिस जमाने में मैं तालिबेल था, एक अजीम शान बड़े पाए के दर्श अखलाक के उस्ताद, उन्होंने इसी बात को एक बेहतरीन मिसाल से ऐसे हल फरमाया, जब तक जिंदगी है इस बात पर यकीन है कि वो मिसाल जहन से नहीं निकलती। होता क्या है, इंसान कैसे अच्छाइयों से बुराइयों तक पहुंच जाता है और उसे एहसास भी नहीं होता। एक डॉट अगर एक ट्यूबलाइट में लगा दिया जाए क्या पता चलेगा, रोशनी कम होगी, कारगिल नहीं कम होगी, 2, 4, 10, 5, 6, 50, 20 कुछ पता नहीं चलेगा। लाइट है तो क्या, इसकी मिसाल आप ऐसे समझ लीजिए, क्या 20-25 किलो की एक भूनी एक बोरी गेहूं की दुकान से उठा के लेके चले घर की तरफ, इत्तेफाक से उसमें एक छोटा सा सुराख है, गेहूं कीड़े पीछे से गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है। आपको पता चलेगा, हर गेहूं का अपना एक वजन होगा, चाहे वो आधा ही ग्राम क्यों ना हो, अगर आधा ग्राम भी है तो 200 दाने गिरने के बाद 100 ग्राम गेहूं कम हो गया, लेकिन 20 किलो की बोरी में क्या 100 ग्राम पता चलेगा, नहीं पता चलेगा। गिरता गया गिरता गया, जब तक हम घर पहुंचे हमें पता ही नहीं चला। अब जब घर में जाके हमने बोरी रखी और उसे सीधा किया तब मालूम हुआ कि इसमें से तो 5 किलो चला गया। अच्छा, अब जब वो दाना चुना जा सकता है, एक जगह पे गिरा होता तो पता चल जाता, पता नहीं हम कितनी दूर से चले आ रहे हैं और हर जगह दो दो चार चार दाने गिरते गए, अब उन्हें पलट के उस बोरी में रखा भी नहीं जा सकता है। आपने इरशाद फरमाया कि इमाम ने जो मिसाल दी है वो हमारे ईमान की यही कैफियत है कि हम आहिस्ता आहिस्ता बुराइयां करते जाते हैं, ये समझते हैं कि हम पक्के मौलाई हैं, हम अलवी हैं, हम हसनी हैं, हम हुसैनी हैं, हम दीनदार हैं, साथ में बुराइयां भी करते जाते हैं। नतीजा ये निकलता है कि जब पानी सर से ऊपर पहुंच जाता है तब आंख खुलती है, बात इतनी दूर तक निकल जाती है कि अब चाहने के बाद भी। अब वो हदीस पूरी कर दूं ताकि शायद मेरे बच्चों के ज़हन में रह जाए, नुक्ते बढ़ते जाते हैं। एक मौका वो आता है कि उस बल्ब की उस दिल की रोशनी का एरिया कम हो जाता है और स्याही का एरिया ज्यादा। मौला फरमाते हैं कि जब तक तुम्हारे इस दिल में रोशनी का जरा सा भी एरिया मौजूद है, ये समझ लो कि अभी तुम्हें तौफीक तौबा है। कभी भी तुम चाहो तो उस थोड़े से नूर का सही फायदा उठा के तौबा कर लोगे, हकीकी तौबा करोगे, वो सारी स्याही छट जाएगी, नूर फिर सामने आ जाएगा।
लेकिन अगर बात यहां तक पहुंच गई कि वो पूरा बल जो नूरानी था वो सारा का सारा सियाह हो गया, काला हो गया, बिल्कुल डार्क हो गया, तो अब गोया तौफीक तौबा भी इमाम ने इरशाद फरमाया, एक इंसान की कैफियत होती है तुमने पहचाना होगा, अक्सर तुम्हारा साबिका इमाम की हदीस है लफ्ज़े मेरी है, तुमने देखा होगा अजान हो रही है तुम्हें आओ तुम्हें नमाज पढ़ने, अरे बातें पढ़ने कुछ कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं बातें पढ़ लेंगे, अरे चलिए साहब 5 बज गया चलो आप पढ़ लिया जाए, अरे पढ़ लेंगे 6 बज गया चलो आओ पढ़ लिया जाए, अरे पढ़ लेंगे 6:30 बज गया पौने 7 बज गया सूरज डूबने में 8 मिनट रह गए, सूरज डूबने में 4 मिनट रह गए, वो 4 मिनट भी खत्म हो गए, मगर हम मस्जिद के करीब रहने के बाद भी वो 8 रकअत क्यों नहीं पढ़ सके, इसलिए कि हमारे दिल की वो पूरी नूरानियत जा चुकी है, पूरी नूरानियत। नूरानियत के चले जाने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि नेकी करने का दिल नहीं उठता। जेब में पैसे रखे हुए हैं यहीं मजलिस का चंदा हो रहा है, नौज़ बिल्ला 100 मरतबा नौज़ बिल्ला, ये मजलिस यजीदियों के लिए नहीं हो रही है, हुसैन के लिए हो रही है, हैं पैसे हैं इजाफी हैं खूब हैं, 10, 20, 100, 50 दे देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सब दे रहे हैं, हम नहीं दे रहे, क्यों दिल नहीं हो रहा, मुंह नहीं बन रहा है, क्यों मुंह नहीं बन रहा है, इसलिए कि नूरे कल्ब नूरे दिल उसके ऊपर स्याही इतनी चल चुकी है, हदीस में है जरा मूसा की कौम उन्हें बहुत परेशान है, बहुत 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 हर वक्त छेड़ना चिढ़ाना तपाना, बात बात पर टोकना, बात बात की मुखालफत करना हर वक्त, और जरा मूसा जब बहुत गुस्से में आ जाते थे तो कहते थे कि अल्लाह से कहेंगे तुम्हारे पर अजाब ना आए, फिर समझ में आए, और वो लोग भी इतने जसूर हो गए थे कि मूसा से कहते थे कि जाओ कहीं अपने परवरदिगार कर दे अजाब, देख लेंगे हम भी। एक दिन आए मूसा गए और जाने के बाद कोई तो परवरदिगार आलम से हम कलाम कलीमुल्लाह थे बात करते थे बाकायदा डायरेक्ट एक पेड़ के जरिए से अल्लाह से कलाम करते जाएगा परवरदिगार, अब ये कौन सुधारने वाली नहीं, अब इसके ऊपर तू अजाब कर, और तो हमें चैलेंज भी कर रहे हैं जाओ कहे तो जो कर लो तुम्हारे परवरदिगार कर ले जाओ, मेरे परवरदिगार अब पानी सर से ऊंचा चाहे कि चले आपने बताया इन लोगों के आज तो हमने कह दिया अजाब के लिए हंसने लगे, पता नहीं तुमने क्या कहा हमें तो कुछ नहीं बिगड़ा कुछ भी नहीं हुआ, फिर गए मेरे परवरदिगार कल हम तुमसे कहा था आजाद करने के लिए, वो लोग तो वैसे ही ऐशो आराम की जिंदगी गुजार रहे हैं मौज मस्ती कर रहे हैं, उधर से जवाब आया मूसा जाओ और जा तुमसे कहना कि हमने उनके ऊपर अजाब कर दिया, मेरे बच्चे एक मिनट मेरे साथ रहे बस, आए मूसा चाहते थे कि अल्लाह से कोई क्रॉस क्वेश्चनिंग तो हो नहीं सकती, डिबेट तो हो नहीं सकता, निकाह हो गया था खुशी खुशी आए, आखिर इन लोगों ने फिर छेड़ना शुरू किया, वहां पे अल्लाह से कहा था और उसने तुम पर अजाब कर दिया, कल तक कम हंसते थे तो आज ज्यादा हंसने लगे, देखो हमारे घर जैसे थे वैसे ही मौजूद, खजाने जैसे थे वैसे ही मौजूद, आज औलाद जैसी थी वैसे ही मौजूद है, औरतें और खदाम और कनीजे जैसी थी सब मौजूद है, खेती और बाखात सब मौजूद है, क्या मूसा तुम्हारा परवरदिगार ऐसे ही बातें किया करता है, तुम भी आग लगाते रहते
उसने कह दिया तुमने मान लिया होगा, वो क्या हुआ? कुछ तो नहीं हुआ। अब चारों तरफ उड़ सकते गौर से देखा कि जो कुछ है सब तो है, ऐसा आप तो कुछ नजर आ ही नहीं रहा। फिर गए जवाब मिला मूसा जाओ और अब अगर वो पूछे कि हमने उन पर क्या अज़ाब किया तो उनसे बता देना कि हमने नेकियों की हलावत, नेकियों की जो मिठास होती है वो उनसे छीन ली। अब उनको नेकियों में मजा नहीं आएगा। ऐसा तो नहीं है कि हम भी उसी रविश पर जा रहे हो कि नेकियां करने का हमारा दिल लचाएगा। हम पर अजाब तो नहीं है कि मजलिस शुरू हुई और खत्म हो गई होती रहे, अजान शुरू हुई और खत्म हो गई होती रहे, नमाज शुरू हुई और खत्म हो गई होती रहे, जुलूस निकला और ठंडा हो गया होता रहे, महफिल शुरू हुई और खत्म हो गई होती रहे। क्यों? मूड नहीं बन रहा है, दिल नहीं चाह रहा है। आज नहीं कल चले जाएंगे, ऐसा तो नहीं है कि ये परवरदिगार आलम का हम पर हमारे गुनाहों की वजह से अज़ाब? वो चाहता ही ना हो कि हम जैसे नजिस लोग ऐसी बात मजलिस में कार्ड पास पढ़ते हैं। अरे नहीं जा सकता है, आप जाइए गेट पर, या जरा कॉलेज में है जानते हैं कितने सेमिनार होते हैं जिसमें बगैर पास के एंट्री नहीं होती है। क्यों? वही आदमी जो उसकी काबिलियत रखता है, वही आदमी जो उसकी सलाहियत रखता है, वही आदमी जो उसके काबिल है उसी को पास मिलेगा और सिर्फ उसी को एंट्री मिलेगी। ऐसा तो नहीं कि हुसैन हमें नजरअंदाज कर रहे हैं? कहीं ऐसा तो नहीं जिन इमामों की मजलिसें और महफिलें हो रही वो हमें इग्नोर कर रहे हैं? इसके अंदर ये काबिलियत नहीं रही है, ये अब ना आने पाए, इसके अंदर वो सलाहियत नहीं रह गई, वो अब ना आने पाए। अगर खुदा न करे ऐसा हुआ तो हमसे बड़ा बदबख्त इसलिए कि हमने मासूमीन की जिंदगी में दोनों बातें देखी, दोनों बातें देखी हैं। अगर मासूम के बज़्म में ना अहल आ गया तो मासूम ने उसे कहा कूम वन्नी, उड़ो मेरे पास से चले जाओ, और अगर कोई अहल था और इमाम की बारगाह तक नहीं आया तो हुसैन ने कहा हबीब जाओ और जाकर कह दो कि एक रात ये जंग और बढ़ा। क्यों? इसलिए कि अभी एक अहल है जो हम तक नहीं पहुंचा। कौन? इसका अहल है कि हमारे लश्कर में शामिल हो, इसका अहल है कि कयामत तक जब हम पर सलाम किया जाए तो उसमें वर भी शामिल हो, तो अगर वो हमसे दूर है तो जंग रोक दी जाए, जंग टाल दी जाए, एक रात की मोहलत दे दी जाए ताकि उधर से वो आ जाए। कोशिश करें कि इन इज्तिमाआत में ज्यादा से ज्यादा रहें, इन महफिलों में, इन मजलिसों में। अगर कभी ऐसा भी लगता है
कि हमारे बात समझ में नहीं आ रही। तो हमें क्यों कहा गया है कि तुम्हें अरबी अगर समझना नहीं आती तब भी कुरान पढ़ो? हम इसे कहते हैं ऐसे कि कुरान पढ़ के समझ भी लेते हैं। क्या उन लोगों को कुरान नहीं पढ़ना चाहिए जो समझ ना पाए? नहीं, उनको भी पढ़ना चाहिए। क्यों? इसलिए कि कुरान को हाथ में लेना ये खुद एक बरकत है। कुरान के अल्फाज का निगाहों के सामने होना ये खुद बाइस बरकत है। कुरान के कलिमात का जबान पर जारी होना ये भी बाइस बरकत है, चाहे हम अरबी न समझ पाए। इसी तरीके से इन मजलिसों में आ जाना। हो सकता है कभी आलिम का जाकिर का बयान ऐसा मियारी हो कि हमें समझ में ना आ रहा हो, लेकिन हम ये समझें कि ये भी कुरान की तरह एक खुला हुआ दर्स है। बातें यहाँ इस्मतों की हो रही हैं, बातें यहाँ मासूमीन की हो रही हैं, बातें यहाँ साहिबान इल्म लदूनी की हो रही हैं। जरूरत है। क्यों? इसलिए कि अगर इंसान नूर के करीब रहेगा तो नूरानी रहेगा, रोशनी के करीब रहेगा तो अपने आप रोशन रहेगा। जमाने सिद्दीक़े मर्ज़िया का जमाना है। आज ही इंतहाई कीमती बात, इंतहाई अहम बात, रहबर मुअज़्ज़म आयतुल्लाह उस्मान सैयद अली हुसैनी ख़ामेनेई ने इरशाद फरमाया, आज से ईरानियों का नया साल शुरू हुआ। आपने इरशाद फरमाया कि ये अजीब व गरीब बात, ये साल हमारे लिए कितना बाबरकत है कि हम इसका तसव्वुर नहीं कर सकते। ये साल ख़त्म हुआ तो सिद्दीक़े ताहिरा की शहादत पर, और नया साल शुरू हो रहा है तो उनकी विलादत की तारीख। ज़माने सिद्दीक़े ताहिरा से मंसूब है। अगर हबश की, अफ्रीका की एक सियाफाम काली औरत वो भी इनके करीब आ जाए तो कुछ दिनों का इज़्ज़ा का और ज़हरा का साथ मुश्किल से 7-8 बरस करा। एक हबश की रहने वाली औरत को 7-8 बरस अगर जहरा का साथ मिल जाए तो फिर पूरी जिंदगी हर बात का जब चाहे तो कुरानी आयात में जवाब। इसलिए हम इस मजलिसों में रहें, इन महफिलों में रहें, इन बारगाहों की अपनी अजमत एक असर है। और कैसा साथ दिया? जब तक फातिमा रही तब तक फातिमा के साए की तरह साथ रही। दोनों आपस में उम्र का फर्क है, इसके बावजूद दोनों आपस में सहेली की तरह एक दिन बैठी हुई है और बैठी बैठी एक बर्तन पिज्जा से कह रहे थे, पिज्जा हमारे यहाँ जो जनाजा उठाने का तरीका है वो मुझे अच्छा नहीं, इसलिए कि खुली चारपाई पर मस्जिद को लटा दिया जाता है और उसी तरह सामने खुली हुई मस्जिद जो सिर्फ कफन में लिपटी होती है उसे कब्रस्तान तक ले जाया जाता है। फिज़ा ने कहा, इसमें नुकसान क्या है? कहा, फिज़ा इसमें देखने वालों को, जनाजे में शिरकत करने वालों को मस्जिद का कद मालूम हो जाता है। जो मरा है वो लंबा था या उसका कद कम था, वो जसीम था कि वो दुबला पतला था, ये मालूम हो जाए। मुझे अच्छा नहीं लगता कि जब मैं इस दुनिया से जाऊं तो मुझे ऐसे ताबूत और ऐसी पलंग पर लिटा कर ले जाया जाए जिसमें देखने वालों को मेरे कद का अंदाजा हो सके। बीबी हमारे यहाँ इससे अलग तरह का ताबूत बनाया जाता है। वो कैसा होता है?
तो उसमें चारपाई के ऊपर एक अलग से चीज बनी होती है, इसके ऊपर चादर डाल देते हैं तो मैयत जाहिर नहीं होती, नजर नहीं आती कि अंदर लेटने वाला लंबा था कि उसका कद कम था, वो पतला था कि सेहतमंद था, तो कुछ दिखाई नहीं देता। एक हिस्सा मेरी वसीयत है कि मुझे वैसे ताबूत में इस दुनिया से रोक सकते। अल्लाह अकबर, बस वही इस्तेमाल होगी। वो जिसे मर जाने के बाद, वो जिसे शहीद हो जाने के बाद अपने पर्दे का इतना ख्याल रहे कि चेहरा नहीं कोई कद न पहचानने पाए, कोई जिस्म का अंदाजा न लगाने पाए, जबकि सारे अहकाम जिंदगी के लिए हैं, मरने के बाद मरने वाले के ऊपर कोई हुक्म नहीं है कि वो अपने पर्दे का ख्याल खुद करे। उसकी बेटियां वो ज़ैनब उम्मे कुलसूम जो ऐसी फातिमा की तरबियत याफ्ता हो, क्या गुजरी होगी जब सारे खैमे जल चुके होंगे और एक खैमा बाकी रहा होगा। शायद यही वजह थी कि जब खियाम हुसैनी में आग लग गई तो बीवी दौड़ती हुई सैयद सज्जाद के पास आई, ए मेरे लाल सज्जाद, अब तुम ईमान वक्त हो, तुम ये बताओ कि हमारे लिए हुक्म क्या है, सारे खैमे जल चुके, ए बीवी इतना तो आप भी जानती है कि हिफ्ज़ जान वाजिब है, नहीं मैं चाहती हूँ कि ईमान वक्त कहते, इसलिए कि मेरे कदम इन जलते हुए खैमों से बाहर नहीं निकल रहे, कि मैं उस माँ की बेटी हूँ जिसे मरने के बाद भी अपने पर्दे का इतना ख्याल था कि वो नहीं चाहती थी कोई उसका जिस्म देखे, मैं कैसे निकलूं। अब जो इमाम वक्त ने कह दिया तो बीबी खैमे से बाहर तो आ गई, मगर अब मैं नहीं कह सकता कि ज़ैनब कैसे जिंदा रही, ये तो कर्बला थी। आगे के मरहले में कभी कूटे का दरबार, कभी कूटे का बाजार, कभी शाम का दरबार और बाजार, ज़ैनब कैसे नहीं होगी ये ज़ैनब ही जानती। बस एक मरहले पर मैंने देखा कि जब शाम के दरबार में जाने की बारी आई, सुबह से शाम हो गई काफिला आगे नहीं बढ़ता, शाम से सुबह हो गई काफिला आगे नहीं बढ़ता। एक मतलब सैयद सरकार को बुलाया कि ज़ैनब ने पूछा, मेरे लाली लोगों से पता चलो तो ये काफिला आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है। सज्जाद आए सर झुका के खड़े हो गए, भूखी अम्मा मैंने अभी मालूम किया तो पता चला कि अभी दरबार सजाया जा रहा है, अभी मेहमान बुलाए जा रहे हैं, अभी वो जराओं से पर आए हैं, जब सब जमा हो जाएंगे तो हमारा काफिला ले जाया जाएगा। ए मेरे लाली से दो, अगर उस दरबार में जाना है तो हमें चादरें देंगे ताकि हम बाहर होकर जाए। एक भी अम्मा इन्होंने चादरें भी देने से इनकार कर दिया तो हम फरमाती है मेरे लाल अब मेरे सब्र की इंतहा हो गई, ए उम्मे कुलसूम मेरे पास आओ, ए नवाब मेरे पास आओ, ए उम्मे लैला मेरे पास आओ, अब हम बद्दुआ करेंगे तो मेरी बद्दुआ फरमा, परचम कुफ्र शिर्क व नफाक को सर नगुं फरमा,
अकबर अल्लाह इस वाइद पढ़ने का इस वाइद सुनने का सवाब खतीब अकबर अल्लाह मकामों की रूह को ईसान फरमा उनके दर्जात बुलंद मजीद बुलंद फरमा जवान हुसैन में बेहतरीन जगह इनायत फरमा अकबर अल्लाह वारिस करबला इमाम जमाना के जहूर में ताजील फरमा हम सब को उनके आवान अंसार में शुमार फरमा और तीन मरतबा फिर से मरतबा अल्लाह मकामों